फुल टॉस डिलीवरी, शॉट पे की है प्रॉपर टाइमिंग के साथ, कॉपी बुक स्टाइल में खेला हुआ शॉट, ओ टी टी ओवर द टॉप, एक्स्ट्रा कवर के ऊपर से आएगा 6 रन धोनी के लिए। सो फर्स्ट ओवर के समाप्ति जी, यहां एक ओवर के समाप्ति के बाद स्कोर जगह पहुंच चुका है 8 रन तक, आफ्टर वन ओवर द स्कोर इज 8 विथ लॉस ऑफ अभिधिवेशन वर्सेस एमसीए मेदिनीपुर। অবশ্যই এক্ষেত্রে কিন্তু আম্পিয়ার নবলের সংকেত তো এসছে, অবশ্যই নবলের সংকেত, সঙ্গে সঙ্গে কিন্তু ওখানে ঠিক সেই অতিরিক্তের খাতায় একটি রান যুক্ত হবে, ফ্রি হিটের সংকেত তো এসছে, দলগত স্কোর বেড়ে গিয়ে দাঁড়িয়েছে 26-26। ফ্রি হিট ডেলিভারি কিন্তু ওখান থেকে চালিত ব্যাটের চকিত চুম্বন, শানিত গলার মতো বল চলে যাবে উড়ে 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 সীমারেখার ওপারে, ওভার বাউন্ডারি। সবশেষে একটা রিভার্স চেষ্টা, ঠিকমতো টাইমিংটা আসেনি, শেষ মুহূর্তে একটা দুরন্ত চেষ্টা ছিল কিন্তু ওখানে বল তালুবন্দী করতে পারেননি, বল চলে যাবে ব্যাকওয়ার্ড পয়েন্ট অঞ্চল দিয়ে সীমারেখার ওপারে, বিগত বল থেকে যেখানে ওভার বাউন্ডারি এই বল থেকে বাউন্ডারিটা আসবে, তো দুটো বল থেকে 10 রান ধোনির হাত ধরে। তো আবার ওখান থেকে ধোনি, দলগত স্কোর গিয়ে দাঁড়িয়েছে 36-36। তো এক্ষেত্রে কিন্তু লেগ সাইডের ওপর দিয়ে খেলা একটা শট, ফিল্ডার বিরাজমান পেছনে, ক্যাপ্টেন রয়েছেন ওখানে, দলপতি দল অধিনায়ক, আর বল যতক্ষণে ফেরত আসবে তার ফাঁকেই ওখানে কিন্তু জায়গাটা পরিবর্তন করেছেন, প্রান্তটা বদল করেছেন, চ্যাম্পিয়ন্স ট্রফি 2K23 অর্গানাইজ বাই বর্ডার ক্রিকেট 11। অবশ্যই ধন্যবাদ জানাবো আমাদের সমস্ত স্পন্সরদের যারা সাহায্যের হাত বাড়িয়েছেন। তো আবারও ওখান থেকে ধোনি, চার ছক্কা হই হই বল দাঁড়াইয়াই গেল কই, বল যাবে সরাসরি এক্সট্রা কভার অঞ্চল দিয়ে সীমারেখার ওপারে, ওভার বাউন্ডারি। তো অবশ্যই নিজের হাতের চৌড়া ব্যাটকে হাতিয়ার করে মুন্সিয়ানা দেখাচ্ছেন নিজের হোম গ্রাউন্ডে, অবশ্যই লোকাল ছেলে, দীঘার প্রত্যেকটা ময়দানকে কিন্তু খুব ভালোভাবে চেনেন শুভজিৎ চানা উর্ফ ধোনি, আমরা দেখেছি কিন্তু বিগত মৌসুম থেকে, অবশ্যই আমরা দেখেছি বিগত মৌসুম থেকে শুধুমাত্র কিন্তু বাংলা নয়, বাংলার এই দামাল ছেলে বাংলা ছাড়িয়ে ভারতের বিভিন্ন প্রান্তে বহু বড় টুর্নামেন্টে আমরা দেখেছি এই খেলোয়াড়কে ব্যাট করতে, আমরা যেখানে দেখেছি কিন্তু ঠিক সেই সুপ্রিমো চষক থেকে শুরু করে বেশ কয়েকটা বড় টুর্নামেন্টে এই খেলোয়াড়ের চৌড়া ব্যাট কিন্তু গর্জে উঠেছে। তো আজ আবারও কি দীঘার ময়দানে, আজ আবারও কি শাহবাজিপুরের এই ময়দানে ধোনির চৌড়া ব্যাটটা গর্জে উঠবে, ইতিমধ্যে কিন্তু একটা ভালো স্টার্ট এসছে ধোনির ব্যাট থেকে। হ্যালো, যেমনে ভলেন্টিয়ার্স অছন্তি দয়া করে বল গুড়া কুড়াই কি রখিবে, পড়িয়া ভিতরকু ছাটিবে নাই, আজির প্রথম গ্রাউন্ড র খেলা প্রথম রে টস রে জিনি ফিল্ডিং করিবার নিষ্পত্তি নেইচন্তি সেই এম খান এমসিএ মেদিনীপুর 11, এপটে ধোনি, হ্যাঁ যাঙ্ক নাম দেশ বিদেশ রে ছড়াইছে সেই ধোনি, মানমুখী মেজর ক্লিক করি দইচন্তি থার্ড ম্যান অঞ্চল কু, সেপটে সুন্দর বাউন্ডারি অঞ্চলর ফিল্ডিং কার্তিক সুন্দর ভাবে ফিল্ডিং করি ফেরত পটাইবা ভিতরে গোটিয়ে রন। তবে সঙ্গে সঙ্গে ওখানে অবশ্য নির্ধারিত থার্ড ওভারের সমাপ্তি হয়েছে, ঠিক সেই তৃতীয় ওভারের সমাপ্তি, 3 ওভার শেষে দলগত স্কোর 45-45 দুটো উইকেটের বিনিময়ে। তো ফার্স্ট ওভার থেকে যেখানে কিন্তু অবশ্য রান সংখ্যা ছিল মাত্র 8, দুটো বড় উইকেটে পতন হয়েছিল, আর তারপরেই কিন্তু একটা ভালো পার্টনারশিপ বিল্ড হচ্ছে ইতিমধ্যেই শুভজিৎ চানা এবং সুমনের মধ্যে।
অবশ্যই ফার্স্ট তিন ওভারের সমাপ্তি ক্ষেত্রে কিন্তু মাইক্রোফোনে অবশ্যই পালা বদলটা ঘটবে মাইক্রোফোনে নিয়ে আসবো আমাদের অবশ্যই স্যার রয়েছেন ওখানে সঙ্গানীয় অবশ্যই আমাদের সবার পছন্দের ওখানে রয়েছেন অশোক স্যার স্যার প্লিজ ধন্যবাদ জয় জগন্নাথ মেহেদি রঙ লগ জাতা হে সুখ জানে কি বাত মেহেদি রঙ লগ জাতা হে সুখ জানে কি বাত আর মহব্বত याद आती है विचार जाने की बात एवं बहुत दिन परे ये लॉन्ग राउंड रो खेल मजा जे कि आम देहरे एक रंग बड़ी देला भली तेणु वर्तमान या मध्य गोटे कैच मिसाई जाइछि एवं सुंदर परिवेश मध्य अपरूप सौंदर्यर एटी जादृच्छिक छंद एटी क्रिकेट जीवंत और प्राणवंत हो जाउछि जे कि एम सी ए मेदिनापुर आदिति फैशन मध्य खेल भरपूर हो जाती मजगुल हो जाकर क्रिकेट प्रेमी मैंने चलते शॉट रन ऑफ राउंड विकेट बॉल टी को खेल विफल फोर्टी फाइव पर लॉस ऑफ वैल्युएबल विकेट्स ये एक मैदान जोटी एक मिलन क्षेत्र एटी वेस्ट बेंगल प्लेयर ओडिशा प्लेयर एक बंधुत्वर भाईचारा सृष्टि होभली एक भाईचारा सृष्टि करुवा जो महान व्यक्तित्व को मु धन्यवाद नद रही पारि ये बापी बाबू सरपंच महोदय तथा मान्यगण्य व्यक्ति कौन कर फायदा नहीं पार कि ना एवं फायदा नहीं पारिना सुंदर बॉलिंग परफॉर्मेंस दैट्स अ ब्यूटीफुल बॉलिंग परफॉर्मेंस जाऊ ना कहीं प्रथम ओवर रे दुईटी विकेट अक्तिया कर बॉलर आग को आहरी भल खेल सब धन्यवाद देवी ए बोडार क्रिकेट इलेवेन को एभली एक खेल आयोजन कर फुल टॉस बॉल सीधा मारी मैग्निफिसेंट शॉट सुंदर छक्का एवं सुंदर छक्का जरिया दलियों रन संख्या दलियों रन संख्या कहते हेलो कहते कहते पूरी छक्का दैट्स अ कंटीन्यूअस इट्स अ ब्रिलियंट अब के बाद 78 और सौगत बन्ना के नाम के पास 100 रुपया का इनामी राशि और भैया मैं हर बार कहता हूं जहां सौगत मन्ना के पास ऑब्वियसली 100 रुपया का इनाम है लेकिन दर्शक दर्शक भगवान होते हैं और भैया मैं रहूंगा कमेंट्री बॉक्स में तो आपके पास तो इनाम पहुंचेगा ही मैदान के बाहर कैच पकड़ने वाले वो हर एक दर्शक के लिए 20 रुपया का इनामी राशि कैच पकड़ो पैसा जीतो कैच पकड़ो जाके भैया दीघा के समुन्द्र के पास अपने पसंदीदा मच्छी खाओ जी हाँ चलिए जी गेंदबाजी में परिवर्तन नया गेंदबाज आते हुए स्ट्राइक पर धोनी नयन आए हैं गेंदबाजी पर धोनी बहुत ही खूबसूरत अंदाज में इस गेंद को रिस्ट के सहारे खेल दिए हैं फाइन लेग के क्षेत्र पर मिलेगा सिर्फ एक रन धोनी को यहां पर जहां धोनी अपने निजी स्कोर 38 पे बल्लेबाजी कर रहे हैं तो दूसरी तरफ सौगत मन्ना 5 गेंद से 18 जी हां लगभग 350 के स्ट्राइक रेट के साथ सौगत मन्ना 3 गेंद 3 छक्का लगातार फिर एक बार मन्ना स्ट्राइक पर 8 ओवर का मुकाबला दिन का पहला मुकाबला डे 1 बॉर्डर क्रिकेट चैंपियन ट्रॉफी इस बार देखिए गिरने के बाद हल्का सा नीचा रहा यह गेंद पूरी तरह से इस बार जी हां बल्लेबाज सौगत मन्ना को चकमा दिया है गेंदबाज ने और कहते हैं ना यह ऑब्वियसली जी हां बारिश का सीजन है तो पिच थोड़ा भीगा है तो कहीं ना कहीं पिच के ऊपर वेरिएबल बाउंस है और उस चीज का फायदा लेते हुए गेंदबाज फिर एक बार ऑफसाइड के बाहर की गेंद मन्ना चाह रहे थे पॉइंट के ऊपर से यहां पे बड़ा शॉट खेलने के लिए पूरी ताकत को झोंक दिए थे लेकिन कहीं ना कहीं यहां पे टाइमिंग नहीं बिंदी गेंद डॉट बॉल तो लगातार 2 गेंद 2 बिंदी गेंद गेंदबाज मुस्कुरा जरूर रहे हैं और मुस्कुराना भी चाहिए क्योंकि सौगत मन्ना को लगातार 2 डॉट किए हैं लेकिन इस बार भैया ये तो सौगत मन्ना के लिए ब्रेड एंड बटर शॉट है इस तरह से गेंदबाजी करेंगे तो आधी रात को भी छक्का मार देंगे मिलेगा 6 रन सौगत मन्ना
तो जी हाँ, सौगत के पास से चार छक्का। नाम सौगत मन्ना है लेकिन रिवर्स किंग के नाम से जाने जाते हैं। और ये मन्ना भैया, ये मन्ना मजेदार मन्ना है, ये मन्ना पावरफुल मन्ना है। और पावरफुल मन्ना को अगर रोकना है तो कुछ अलग करना होगा। क्या अलग करेंगे? क्या लाइन और लेंथ में थोड़ा चेंजेस लाएंगे? क्या गति में परिवर्तन करेंगे? क्या खास करेंगे गेंदबाज? जिस चीज का जिक्र कर रहा था भैया, व्हाट्सएप से निकला हुआ मैसेज की तरह और कंप्यूटर से निकला हुआ ईमेल की तरह गेंद चली जाएगी मैदान के बाहर, सीमा रेखा पार। कड़क छक्का। तो स्कोर पहुंच चुका है 91 तक, 91 for 3। छठा ओवर का खेल प्रगति पर, जहां फर्स्ट ओवर के बाद स्कोरबोर्ड में सिर्फ 8 रन था। रिपू और साथ ही साथ संटू कालसा दोनों बल्लेबाज डगआउट में लौटे थे, लेकिन उसके बाद जी हां, शुभजीत जाना अपने इनिंग्स को बिल्ड किए थे सुमन के साथ। एक अच्छा पटनासीफ बिल्ड हुआ था और उस पटनासीफ का फायदा मिलता हुआ सौगत मन्ना को। और डगआउट में अभी भी जी हां, खड़गपुर टेनिस क्रिकेट का बड़ा नाम जी हां, वहां पर तपू वेट कर रहे हैं। तो बैटिंग लाइनअप काफी लंबा है, बैटिंग लाइनअप काफी बड़ा है इस टीम के पास। इस बार देखिए कुछ अलग किया है और सेलिब्रेशन एक्सप्रेशन से साफ झलक रहा है कि कहीं ना कहीं वापसी किए हैं गेंदबाज। जी ओवर की समाप्ति, 6 ओवर की समाप्ति के बाद 91 for 3। डीजे वाले बाबू गाना बजा दीजिए। আত্মবিশ্বাস যখন তুঙ্গে বল কিন্তু সরাসরি উত্তাল জনসমুদ্রে পত্রপাঠ। অবশ্যই নিজের চেনা অবশ্যই বল হাতে, ওখানে আমরা শিবানন্দকে দেখতে পাচ্ছি। প্রথম বল থেকেই ধোনি একটা বড় শট এসেছে, নিজস্ব স্কোর ঠিক সেই 44 ব্যাট করছেন, 44 রানের মাথায় ব্যাট করছেন, অর্ধশত রানের হাতছানি ধোনির সামনে। দলীয় স্কোর যেখানে 97। অবশ্যই সপ্তম ওভারে খেলা চলমান, মাঠের আনাচে কানাচে দর্শকদের উপস্থিতি। তো আবারও ওখান থেকে ঠিক সেই দ্বিতীয় ওভারের জন্য বল যাবে সীমানার ওপারে, ঠিক সেই 50টা আসবে। রিকোয়েস্ট করবো ধোনিকে, প্লিজ একটু ব্যাক থ্রো দেখাবে ধোনি, প্লিজ গিভ এ রাউন্ড অফ অ্যাপ্লজ, দেখাবে জোরে হাততালি বাজায় ধোনির জন্য সবাই মিলে। তো মাত্র 19 বল থেকে নিজস্ব স্কোর 50 পূর্ণ করলেন ওখানে ধোনি। আমরা অবশ্যই আবার ধোনি ওখান থেকে স্ট্রাইকে। দর্শকদের মন্ত্রমুগ্ধ করার মতো একটা শট বলতে পারি, দর্শকদের মন মাতিয়েছেন নান্দনিক ক্রিকেট। প্রত্যেকটা মুহূর্তে রং পাল্টাচ্ছে, গিরগিটের মতো রং পাল্টাচ্ছে, বল যাচ্ছে আকাশ পথে সীমারেখার ওপারে। অবশ্যই রান সংখ্যাকে দাঁড়িয়েছে 109 ইতিমধ্যে, কিন্তু ধোনির ব্যাট থেকে আমরা অবশ্যই 8টে ওভার বাউন্ডারি দেখেছি। আবারও ওখান থেকে ধোনি ইজ অন ফায়ার। এক্ষেত্রে কিন্তু বলার শিবশঙ্করের সঙ্গে ছেলে খেলা করছেন, হাতের চৌড়া ব্যাটকে হাতিয়ার করে দীঘার সমস্ত দর্শকদের মন জয় করছেন। লোকাল বয়, লোকাল ট্যালেন্টেড এই খেলোয়াড়, বঙ্গ টেনিস ক্রিকেটের রাজপুত্র ধোনি রয়েছেন স্ট্রাইকে। নিজস্ব স্কোর 32 রানে ব্যাট করছেন, মাত্র 21 বল থেকে 32, মাফ করবেন 62, ঠিক সে 21 বল থেকে 62 ব্যাট করছেন ধোনি। অপর প্রান্তে সৌগত মান্না 10 বল থেকে 30, দলীয় স্কোর 115, 115। এক্ষেত্রে ঠিক মতো টাইমিংটা আসেনি, একটা সুযোগ রয়েছে।
तो सहज कैच टा हाथ छड़ा करलें जयनगर मोआटा हाथ छड़ा करलें बोलते पारी इजी एक कैच किन्तु ओखाने फेले दिएछेन फिल्डर तो कोथाओ ना कोथाओ धोनीर मतो खेलोवाड़के जीवन दान देवा ता किन्तु आमरा सबाई जानी एर फलाफलटा कि होते पारे शेष मुहूर्ते ओखाने किन्तु कमब्याक करेछिलेन प्रत्यावर्तन करेछिलेन बोलार शिवशंकर सहज सुजोगटा हाथ छड़ा होयेछे Oh my God! Shot of the morning बोलते पारी। आजकेर दिनेर सेरा shot टा पड़ा देखलाम ओखाने। धोनीर बैट थेके। तो कोथाओ ना कोथाओ शुधुमात्र सौगत मान्ना नय सौगत मान्नार संगे किन्तु हाथ मिलियेछेन ओखाने धोनी लेफ्ट हैंड राइट हैंड बैटिंग कम्बिनेशन আর এক্ষেত্রে কিন্তু সাত ওভার শেষে দলগত স্কোর 121 যা সাত ওভার কে বাদ 121 রান আখরি ওভার সৌগত না ক্রস ব্যাটেড শট অ্যাক্রস দা লাইন খেলনে চাহতে থে বল্লে কে সাথ সম্পর্ক নেই ডট বল পিছলা ওভার কা অগর বাত করে অগর জিকর করে যা প্রিভিয়াস ওভার কা বহুত মহঙ্গা সাবিত হুয়ে থে গেন্দবাজ পাঁচ ছক্কা দেখনে মিলা থা পিছলা ওভার সে ধোনি কুছ অলগ ধুন মে বল্লেবাজি কর রহে হ্যায় অর কহতে হ্যায় না नाम धोनी है तो दे दनादन धोनी दे दनादन बल्लेबाजी कर रहे हैं तो फिर एक बार यहां पे बड़ा शॉट कैच का मौका क्या पहुंच पाएंगे फिर एक बार कैच कवाते हुए और सोगो तो मन्ना सोच रहे होंगे कि भैया सुबह सुबह जब मैं सो के उठा था शायद गरम चाय के साथ बिस्किट नहीं भाग्य खा के आया था जी हाँ नसीब खा के आए होंगे सोगो तो मन्ना शायद इस तरह से अगर कैचेस गवाएंगे तो कहीं ना कहीं आपको भुगतना पड़ेगा और मैच अब गवा सकते हैं धोनी फिर एक बार स्ट्राइक पर इस बार खराब गेंद लेकिन पीछे फील्डर मौजूद है बहुत ही शानदार फील्डिंग एफर्ट लेकिन गेंद को रोक नहीं पाएंगे और देखिए दर्शक तालियों के गड़गड़ाहट के साथ सैल्यूट करते हुए इस फील्डिंग एफर्ट को लेकिन स्कोर इसमें रफ्तार पूरी तरह से जा रही है भैया वंदे भारत एक्सप्रेस का रफ्तार पकड़ चुका है स्कोर 126 वन सेकेंड हेलीकॉप्टर भैया मैदान दीघा का है आसपास कहीं है नहीं एयरपोर्ट लेकिन फिर भी गेंद उड़ेगा सीधा मैदान के बाहर जाकर लैंड होगा मिलेगा 6 रन सुभजीत चाना 25 गेंद से 78 78 में बल्लेबाजी कर रहे हैं आखिरी दो गेंद क्या फिर एक बार दो गेंद हवाई यात्रा पर जाएगा लेट्स सी और ये भैया इस तरह से गेंदबाजी करेंगे तो इस गेंद के ऊपर छक्का का मोहर लिखा है जाइए और जाके गेंद को उठा के लाइए मैदान के बाहर से मिलेगा 6 रन सुभजीत चाना स्कोर पहुंच चुका है 138 तक और धोनी 26 गेंद से 84 जी हां 84 पे बल्लेबाजी कर रहे हैं 26 बॉल थे के निजस्व स्कोर ठीक से 84 ही बैट करछे ओखाने धोनी तो शेष बॉल बाकी रही है आखिरी गेंद सौगत मन्ना और धोनी भैया कहते हैं ना एक तरफ कुआं है तो दूसरे तरफ खाई है दोनों तरफ से जमकर पिटाई जा रही है तो फिर एक बार कवर के ऊपर से ये शॉट और ओटीटी ओवर द टॉप आएगा छक्का इसी के साथ वारी का समाप्ति इनिंग्स की होगी समाप्ति फर्स्ट इनिंग्स की समाप्ति के बाद स्कोर पहुंच चुका है 144 तक और देखिए जी हां धोनी अपने निजी स्कोर 90 तक पहुंच चुके हैं धोनी और मैदान के बाहर सभी खिलाड़ी स्टैंडिंग ओवेशन के साथ स्वागत करते हुए इस बारी का सुभजीत चाना ये लड़का भैया अजब है ये लड़का गजब है ये लड़का 24 कैरेट खारा सोना है नाम इनका धोनी है तो सुभजीत चाना और